हेलो ब्यूटीफुल मॉम्स एंड किड्स, वेलकम बैक टू मॉम किड्स केयर। मैं हूँ ज्योत्सना और आज हम लोग बात करेंगे बेबीज़ में होने वाले कफन कोल्ड की या सर्दी जुकाम की। हम पेरेंट्स हमेशा ही ये जो सर्दी जुकाम वाला दौर है ये फेस करते हैं। बच्चों में बहुत ही कॉमन है और साल में मुझे लगता है 3 से 4 बार तो बच्चों को ये सर्दी जुकाम हो ही जाती है। ये एक्चुअली क्यों होता है और क्या सिम्टम्स है और क्या होम रेमेडीज़ के थ्रू हम प्रिवेंट कर सकते हैं, ये सारी मैं अपने वीडियोस में बताऊंगी। अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं और ये फर्स्ट वीडियो आप देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कफ एंड कोल्ड ये एक अनवांटेड गेस्ट की तरह है। ये कब बेबीज़ में आता है हमें पता नहीं चलता। ज़्यादातर ये कफ एंड कोल्ड वेदर चेंजेस के कारण होता है या फिर बच्चा के अंदर बहुत ज़्यादा डस्ट चला गया या एलर्जी के कारण भी कफ एंड कोल्ड हो जाता है। तो इस बीच बच्चा बहुत ज़्यादा इरिटेट रहता है, क्रैंकी हो जाता है, रेस्टलेसनेस फील करता है, खाना ठीक से नहीं खा पाता, सांस नहीं ले पाता है, ब्लॉक हो जाता है, उसके नोस्ट्रिल्स ब्लॉक हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा परेशानियां बच्चों को होती है। एज अ मदर हम लोग नहीं देख पाते हैं जो बच्चे इस कंडीशन में होते हैं, लेकिन ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो 3 से 4 दिन के बीच में रहती है और फिर ठीक हो जाता है। लेकिन अगर सर्दी जुकाम के बीच अगर फीवर आ जाए और फीवर के दो मेडिसिन देने के बाद भी बच्चे का फीवर नहीं उतर रहा हो तो सबसे पहले आप अपने पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट कीजिए। अब आता है सिम्टम्स के बारे में। बच्चा सर्दी जुकाम हो चुका है, सबसे कॉमन चीज़ है पहले बच्चे की नाक बहनी स्टार्ट हो जाती है, फिर बच्चा रोने लगता है, चिड़चिड़ापन बच्चों में बहुत होता है, बच्चा खाना ठीक से नहीं खा पाता है, क्यों बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हो जाती है। हम पेरेंट्स बच्चों को डॉक्टर के पास नहीं लेके जाना चाहते हैं क्योंकि सर्दी जुकाम की वजह से बच्चे को जो डॉक्टर्स हाई मेडिसिन डोज के मेडिसिन दे देते हैं, एंटीबायोटिक दे देते हैं, जिससे बच्चे का ठीक तो बच्चा हो जाता है लेकिन बहुत ज़्यादा बच्चों में असर हो जाता है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है बच्चा। तो हम ऐसे बहुत सारे होम रेमेडीज़ कर सकते हैं अपनी बेबीज़ पे जो कि एकदम ही सेफ है और सुरक्षित है। तो कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में आज हम लोग बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात, 0 से 3 मंथ्स तक के बीच के जो बच्चे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, उन पे कोई भी होम रेमेडीज़ ट्राई मत कीजिए। अगर कुछ होता भी है, कफ एंड कोल्ड या सर्दी जुकाम कुछ भी होता है, तो सबसे पहले अपने डॉक्टर से सलाह लीजिए। और उतने छोटे बच्चों के लिए मदर्स ब्रेस्ट मिल्क ही एक एंटीबायोटिक का काम करता है। हमें और कोई मेडिसिन या कुछ भी होम रेमेडीज देने की नीड नहीं होती है। अब आ जाते हैं 3 से 6 मंथ तक की बेबीज़ को। तो 3 से 6 मंथ तक की बेबीज़ को अगर सर्दी जुकाम हो जाता है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि अजवाइन या कैरम सीड्स होते हैं, उसको तवे पे गरम करने के बाद एक कॉटन कपड़े में फोल्ड करके एक पोटली सा बनाकर फिर उसको हम सेंक दे सकते हैं उस बेबी के चेस्ट पे, बैक पे, फिर बेबी के पैर के तलवे पे, हाथ के तलवे पे। लेकिन ध्यान देना कि जो पोटली है वो बहुत गर्म ना हो, हल्का गर्म हो। और सबसे पहले आप अपने ऊपर उसको ट्राई कीजिए, आप अपने हाथ पे इसको पहले देखिए कि वो कितना गर्म है और या कितना वार्म है, उसके बाद ही बेबी पर अप्लाई कीजिए। एक और बात ये है कि जब आप अपने बेबी के चेस्ट पे उस पोटली को रब करें तो ध्यान दीजिएगा कि वो आप खुली चेस्ट पर उसको रब ना करें, पतला सा कपड़ा पहना के ही उसके बाद ही उसके चेस्ट पर वो अजवाइन की पोटली को रब करें। दूसरी बात है कि अगर आप अपने बेबी को ब्रेस्ट फीड दे रहे हैं तो सबसे अच्छा एंटीबायोटिक है, तो आप अपने बेबी को ब्रेस्ट फीड देते रहिए, वो भी बहुत अच्छा है बेबी को सर्दी जुकाम से जल्दी क्योर करने के लिए। बच्चों में ठंड में जो विंटर सीजन में बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो जाते हैं तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि सरसों तेल या मस्टर्ड ऑयल में गार्लिक क्लोव्स मतलब कि लहसुन की 2-3 कली को अच्छे से बॉयल करके फिर उसको ठंडा करके आप उसको अपने बेबी के चेस्ट पे, बैक पे जैसे मसाज करते हैं ऑयल से, वैसे आप मसाज कर सकते हैं। एक और काम कर सकते हैं कि आप जब सरसों तेल में लहसुन को बॉयल कर रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा अजवाइन भी डाल दीजिए और फिर बॉयल करके उसको हल्का गरम मालिश कीजिए अपने बेबी के बॉडी पर, बहुत अच्छा असर पड़ता है। और फिर बच्चे को गर्म कपड़े के साथ उसको अच्छे से ढक दीजिए, बच्चे का सर्दी जुकाम बहुत जल्दी चला जाएगा। और जो भी अंदर में उसका मकस है
या फिर जो भी बलगम है वो निकल के बाहर आ जाएगा। सेंधा नमक भी बहुत अच्छा है बेबीज़ के सर्दी जुकाम के लिए। मस्टर्ड ऑयल में सेंधा नमक गरम करके मस्टर्ड ऑयल को सेंधा नमक डाल के उसको मिला लीजिए और फिर अपने बच्चे के पैर के तलवे और हाथ के तलवे पर लगाइए। बहुत अच्छा एक होम रेमेडी है बच्चों के सर्दी जुकाम के लिए। फिर बच्चा जब 6 मंथ क्रॉस कर देता है और 1 साल तक जाता है तो तब आप वो जो होम रेमेडीज़ आपने 3 से 6 मंथ तक के लिए अप्लाई किया था वो भी कीजिए। फिर आप विक्स वेपोरब जो आता है उसको भी आप रब कर सकते हैं पैर के तलवे पे, हाथ के तलवे पे, फिर हल्का सा सीने में आप रब कर सकते हैं। उससे भी बच्चे को बहुत ईजीनेस लगेगा। फिर सलाइन ड्रॉप्स आता है जो कि नॉस्ट्रल्स में डालने के लिए रहता है, वो आप दीजिए जिससे ब्लॉकेज नहीं रहेगा बच्चों को, तो बच्चा अच्छे से सो भी पाएगा। और ध्यान रखिए बच्चा हमेशा जब भी सोए तो उसको करवट लेकर ही सुलाइए। थोड़ा सा सर को ऊंचा रखिए, उसका जो भी पतला सा पिलो होगा उस पिलो में उसको करवट देकर सुलाइए जिससे बच्चा अच्छे से सो पाएगा और उसका नोज़ ब्लॉक नहीं होगा। जब बच्चा 1 ईयर का हो चुका है तो बच्चा बहुत अच्छे से खाने भी लगा है और उसका डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छा हो चुका है, तो अब हम बच्चे को जो और भी होम रेमेडीज़ है वो दे सकते हैं, जैसे कि हनी या मध उसको दे सकते हैं। उसको आप ब्लैक पेपर को क्रश करके उसके साथ मिलाकर थोड़ा गर्म करके आप अपने बेबीज़ को दे सकते हैं। या फिर हनी के साथ आप तुलसी, बहुत अच्छा तुलसी अपने आप में एक एंटीबायोटिक है, तो आप तुलसी को क्रश करके फिर उसका रस और हनी के साथ मिलाकर अपने बेबीज़ को दीजिए, बहुत ही अच्छा असर करता है। ऐसे बहुत सारे और भी होम रेमेडीज़ है जो कि मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। और अगर कोई भी क्वेरी हो इससे रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर बच्चा फिर भी ठीक ना हो, बच्चे का 1 सप्ताह से ज़्यादा सर्दी जुकाम हो रखा हो, होम रेमेडीज़ करने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा हो, तो आपको तो डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना ही पड़ेगा। आप डॉक्टर के पास जाइए, बैठे मत रहिए घर में कि मेरा बच्चा ऐसे ही ठीक हो जाएगा, क्योंकि सर्दी जुकाम बहुत दिन तक चले जाने के बाद बच्चों को निमोनिया होने का खतरा हो जाता है। अगर आप निमोनिया का वैक्सीनेशन दे चुके हैं फिर भी खतरा हो सकता है, तो इसीलिए देर मत कीजिए। अगर बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम है और बहुत दिन तक चल रहा है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। कुछ और बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि 1 साल के नीचे के बच्चों को हनी या मध बिल्कुल मत दीजिए, इससे बहुत सारे बीमारियां हो सकती है। बच्चे का डाइजेस्टिव सिस्टम सही नहीं होता है तो बच्चा उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। सर्दी जुकाम में बच्चे खाना नहीं खाते हैं, सॉलिड फूड जो बच्चे खा रहे हैं, और अगर वो नहीं खा पा रहे हैं तो आप बच्चे को गरम सूप, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेकिन गर्म सूप दीजिए और खिचड़ी बनाकर दीजिए, थोड़ा सा सेमी सॉलिड फूड दीजिए जिससे बच्चा खा भी ले और बच्चे के गले को भी थोड़ा सा आराम मिलेगा। और एक बात, बच्चा सर्दी जुकाम में अपनी माँ को खोजता है, तो आप इरिटेट मत होइए कि बच्चा रो रहा है, मैं परेशान हो जा रही हूँ। बच्चे को हक कीजिए, बच्चे को गोद में उठाइए, उसे प्यार दीजिए, क्योंकि हमारी प्यार की उसे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ना हो सके अपने बेबी को प्यार कीजिए, अपने टच से बेबी को रखिए। बेबीज़ को मदर टच के अलावा कुछ नहीं चाहिए होता है। सीज़न के हिसाब से कपड़ा पहनाइए, जैसे कि गर्मी के सीज़न में अगर सर्दी जुकाम हो जाता है तो भी ब्लैंकेट ओढ़कर उसको मत रखिए, सीज़न के हिसाब से उसे कपड़ा पहनाइए। तो ऐसे ही अगर आप अपने बेबीज़ का केयर करते हैं तो सर्दी जुकाम तो बोल नहीं सकते, वो तो होगा ही, लेकिन अगर हो जाता है तो हम इसे प्रिवेंट या क्योर कर सकते हैं। तो इसी तरह से ही एंजॉय कीजिए अपना मदरहुड और बताइएगा कि आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और मैंने इतने सारे वीडियोस अपलोड कर चुके हैं और अभी तक आप मेरे साथ जुड़े नहीं हैं, प्लीज़ जुड़ जाइए। सब्सक्राइब बटन है आपके, जैसे आप देख रहे हो ना वीडियो, उसके नीचे सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो और भी बहुत सारे वीडियोस के साथ मैं आती रहूँगी, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।